साथियों, आप सभी को बहुत बहुत प्रेम। साथियों, आज बात करेंगे एक ऐसे नुस्खे के बारे में जिस नुस्खे का प्रयोग करने से अगर आपके जोड़ों में, हड्डियों में परेशानी होती है, जोड़ों से कट कट की आवाज आती है, सीढ़ियां चढ़ने में उतरने में परेशानी होती है, सीढ़ियां चढ़ और उतर नहीं पाते, बहुत ज्यादा समस्या सामने आती है, और साथ ही जब आप झुकते हैं, झुककर कार्य करते हैं तो आपके कमर ये सब दर्द होने लगता है, पेनफुल हो जाता है, जो कि सारे सारे दिन रहता है और कई कई दिन रहता है। आप परेशान हो जाते हैं। उसके लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत प्यारा नुस्खा मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ। उस नुस्खे की मदद से आप हड्डियों की जितनी समस्याएं, जितनी भी हड्डियों से संबंधित प्रॉब्लम है, कैल्शियम से संबंधित, आयरन से संबंधित, वो सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। और साथ ही आपके जो भी बहुत सारी इंटरनल परेशानियां आपको, जो कि जिसमें कि मैं आपको जो बताऊंगा उसके द्वारा आपकी बहुत सारी इंटरनल परेशानियां पूरी तरह समाप्त होंगी। आप किसी भी उम्र के हों, आपको चढ़ने में, चलने में, दौड़ने में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई परेशानी नहीं आएगी। बहुत ही सुंदर फार्मूला है, बहुत ही सुंदर नुस्खा है। इसको समझ लीजिए आप और नोट कर लीजिए। अब मौसम ठंडा हो चुका है, अच्छा मौसम हो चुका है, हेल्दी मौसम हो चुका है। इस समय आप कुछ भी एक्सरसाइज भी आसानी से कर सकते हैं और किन्हीं चीजों का सेवन भी बड़े आसानी से कर सकते हैं। गर्मियों में बहुत सारी चीजें गर्म होती हैं, नहीं कर सकते। तो इस समय, अब सर्दियों के मौसम में मात्र 15 दिन का प्रयोग है। अगर मात्र 15 दिन आपने ये प्रयोग कर लिया तो आप अपने अंदर जो ऊर्जा का संचार पाएंगे, जो एनर्जी पाएंगे, आप हैरत में पड़ जाएंगे कि एनर्जी आई कहां से, क्या जादू हुआ आपके अंदर। तो आप इस नुस्खे को समझ लीजिए और नोट कर लीजिए। आपको 100 ग्राम तिल ले लेने हैं, साबुत तिल, और उन 100 ग्राम तिलों को हल्का भून लेना है। नॉन स्टिक में हल्का भून लेना है, ब्राउन हो जाए, उसके बाद उन्हें निकाल लेना है। और 100 ग्राम खसखस, जिसे हम कॉफी सीड के नाम से भी जानते हैं, तो 100 ग्राम खसखस ले लें आप, उसे भी भून लें, उसे भी हल्का ब्राउन कर लें, उसे भी अलग रख लें। थोड़ा ठंडा होने के बाद अपने मिक्सर ग्राइंडर में उन दोनों को अलग अलग पीस लें। दोनों को अलग अलग पीसने के बाद में एक अलग अलग बोतल में बंद करके रख लें। अब आपको लेना है गुड़। गुड़ मार्केट में बहुत तरह के मिलते हैं। आप बहुत शाइन वाला और बहुत चमकदार वाला और रेड, एकदम बहुत ज्यादा सुंदर गुड़ जो देखते हैं वो बहुत सही नहीं होते, उनमें केमिकल्स होते हैं। वो गुड़ ना लें। गुड़ वो लें जो कि बिल्कुल चॉकलेटी होते हैं, एकदम बिल्कुल काले जैसे, बहुत मतलब देखने में सुंदर नहीं लगते, लेकिन वो गुड़ एकदम अच्छे होते हैं जिनमें केमिकलों का यूज नहीं होता, और वो स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होते हैं। अब आपको करना क्या है, आप ये समझ लीजिए। आपको करना ये है कि रात्रि को सोते समय आप 1 चम्मच जो तिल का पाउडर आपने बनाया है वो ले लें, और 1 चम्मच खसखस का पाउडर, दोनों को मिक्स कर लें, और जो गुड़ लिया है आपने उसके छोटे छोटे टुकड़े करके उस मिक्सचर में मिला लें। जब उस मिक्सचर में मिला लेंगे तो आप इन तीनों को आसानी से एक साथ खा पाएंगे। अब आप इनको तीनों को धीरे धीरे चबा चबा के, ठीक ठीक से चबा चबा के, बढ़िया से चबा चबा के, इन तीनों चीजों का, खसखस का, तिल का और गुड़ का सेवन करेंगे। सेवन करने के पश्चात आप गुनगुना दूध लें,
मात्रा कम या ज्यादा जितनी भी आप रखना चाहें, गुनगुना दूध लें और उसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर दूध में डाल के गुनगुने दूध में मिक्स कर लें। और उन तीनों चीजों का, तिल, खसखस और गुड़, इन चीजों का सेवन करने के पश्चात आप इसे पी लें। गुनगुने दूध को आराम से पी लें और पीने के बाद आधा घंटा कोई पानी जैसी कोई चीज ना पिए और आराम से सोते ही समय लें तो वो और ज्यादा बेहतर है। इन चीजों को लेने के बाद आप आराम से सोइए और 15 दिन में आप जो रिजल्ट देखेंगे, आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि आपका जो शरीर है, आपकी जो बोन पावर है, वो किस कदर बढ़ चुकी है। जैसे आप यंग थे तो जरूरी नहीं है इसको आप एज वाले लोग ही लेंगे, जिनको दिक्कत है वो ही लेंगे। जिनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई समस्या नहीं है, वो भी ले सकते हैं। इसका कोई हानि नहीं है। आयुर्वेदिक प्रयोग है, नेचुरल प्रयोग है, ये कभी भी हार्मफुल नहीं होता, कभी भी नुकसानदायक नहीं होता, इसके फायदे ही मिलते हैं। आप किसी भी एज में लेंगे तो ये आपके लिए बहुत जो है लाभदायक होगा। जैसे कि बताया मैंने, हल्दी का दूध तो हमारी इंटरनल जितनी भी ब्लॉकेज हैं, जितनी भी समस्याएं, बहुत सारी समस्याओं के लिए बहुत लाभदायक होता है। और हमारी बोन के लिए जो मैंने बताया, तिल का पाउडर और खसखस और गुड़, ये जो है आपको इंटरनली बहुत स्ट्रांग और बहुत मजबूत बना देने वाली हैं। और इसके साथ ही आप अर्ली मॉर्निंग अपना शौच इत्यादि से निवृत्त होने के बाद आप थोड़ी देर बैठकर हल्के फुल्के प्राणायाम कर सकते हैं। थोड़े थोड़े बॉडी को मूवमेंट दे सकते हैं श्वासों के साथ। बॉडी के हड्डियों को ये मूवमेंट, इस तरह से कंधों को, इस तरह से आप थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज कर सकते हैं। मेरी तरह बैठकर नहीं, मैं तो बैठकर आपको बता रहा हूं। आप चलते फिरते हुए जॉइंटों को मूवमेंट करें और श्वास के साथ करें। जैसे कि श्वास लें, छोड़ें, मूवमेंट करें, उसी के साथ साथ। तो साथियों, अगर ये आपने 15 दिन कर लिया तो आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि आपके अंदर जो परिवर्तन आए हैं उनको आप तो महसूस करेंगे, लेकिन आपके साथ के लोग भी महसूस करेंगे कि आपके अंदर जो फुर्ती, जो चुस्ती, जो पहले आप डल रहते थे, बाद में आप एनर्जी से भरपूर रहेंगे, फुल एनर्जेटिक रहेंगे। तो साथियों, आप इस प्रयोग को अवश्य करें और इसके लाभ देखें और कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं कि आपको इसके कितने क्या लाभ प्राप्त हुए। बहुत ज्यादा अनुभूत प्रयोग है, बहुत सुंदर, बहुत प्यारा प्रयोग है। इसे अवश्य करें, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। प्रत्येक व्यक्ति के लिए जरूरी है जिसकी उम्र बढ़ रही है। सिर्फ उन्हीं के लिए नहीं, आगे जिनकी उम्र बढ़ेगी, हर व्यक्ति की उम्र बढ़ती है, तो इसको बच्चे भी लेंगे तो उनके लिए भी बहुत जो है पावरफुल नुस्खा है। इसे कोई भी ले सकता है, जरूरी नहीं है समस्या हो तभी लें। आप समस्या के आने से पहले इंतजाम कर सकते हैं, समस्या आने के बाद इंतजाम किया वो तो मजबूरी है। बेहतर हो कि समस्या ना आए। अगर इसे आप पूरे सीजन में, पूरे सर्दियों में एक बार इस प्रयोग को कर लेते हैं तो कहीं कोई हानि नहीं है। तो एक बार इस प्रयोग को अवश्य करें। इसके साथ ही आप सभी को बहुत बहुत प्रेम।